वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक होंगे, अल्लाह की नेमतों को एंजॉय कर रहे होंगे। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ सीने की जकड़न, फ्लू, खांसी से निजात के लिए बेहद सिंपल सी ग्रीन टी की रेसिपी। सिंपल से इंग्रेडिएंट से झटपट इसको बनाएंगे। चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सीने की जकड़न और छींकों से निजात के लिए जो मैं ग्रीन टी बनाने जा रही हूँ, उसके लिए मैंने यहाँ पे लिए मिंट के पत्ते और अदरक ली है, लेमन ऐड करेंगे और 4-5 जवे लेंगे, सॉरी पीसेस लेंगे लौंग के, 2 टुकड़े छोटे से दालचीनी के और सब्ज इलायची और चीनी ऐड करेंगे। चलें इसको हम झटपट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सीने की जकड़न और छींके, फ्लू वगैरह से निजात के लिए जो हम ग्रीन टी बना रहे हैं, उसके लिए लिया मैंने ये 3 कप पानी। इसमें ऐड कर दूंगी ये छोटे से 2 दालचीनी के टुकड़े, सब्ज इलायची 4-5 और 4-5 कोई लौंग के पीसेस और अदरक। इसको हमने जोश आने देना है। 2 कप जब पानी रह जाएगा फिर हम मज़ीद इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये देखें पानी हमारा 2 कप रह गया। इसमें हमने 1.5 टेबल स्पून चीनी ऐड करनी है। बिना चीनी के भी आप बना सकते हैं, लेकिन अगर बच्चों को दे रहे हो तो चीनी ज़रूर डालिएगा, क्योंकि बच्चे चीनी के बगैर पसंद नहीं करते। फिर मिंट के ये हमने जो लीव्स हैं इनको डाल के कोई 1 मिनट कवर करके रख देना है, फिर आपको हम सर्व। ये देखिए माशाल्लाह हमारी सीने की जकड़न, फ्लू, खांसी के लिए ग्रीन टी रेडी हो गई है। अब लास्ट में हमने ये लेमन के 3-4 ड्रॉप्स इसमें ऐड कर देने हैं और इसमें ऐड कर देने हैं। बेहद हेल्पफुल रेसिपी है, आपने इसको एक मरतबा ज़रूर ट्राई करना है। तो अपना बहुत सा ख्याल रखें। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर कर दिया करें। अल्लाह हाफिज़।